मेरा नाम अशोक पाल है। मैं रायपुर छत्तीसगढ़ से हूँ और मुझे पिछले 2.5 महीने से खांसी का प्रॉब्लम था, वो भी सूखी खांसी। तो मैंने सूखी खांसी को चेक करवाने के लिए रायपुर के बड़े हॉस्पिटल जो एम्स है वहाँ पे गया और वहाँ पे डॉक्टर ने मुझे सलाह दिया कि आप एक्सरे करवाओ और अपने बलगम का टेस्ट करवाओ। तो दोनों का मैंने रिपोर्ट दिखाया सर को, तो उन्होंने बोला कि इसमें तो नॉर्मल है यार, कुछ है ही नहीं, एलर्जी जैसा है। तो 15 दिन का मुझे दवाई दिया, फिर भी ठीक नहीं हो रहा था। तो उसी बीच में मेरा एक दोस्त है संजय चंद्रवंशी, जिन्होंने मुझे बताया कि आपका तुलसी लो। तो मैंने कल्पामृत का तुलसी को लेना चालू किया और 2-3 दिन में ही मुझे काफ़ी रिजल्ट मिला। और ये जो तुलसी कल्पामृत का जो तुलसी है वो बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है और मुझे लगता है कि इसको सारे लोगों को यूज़ करना चाहिए। बाबा जी के आशीर्वाद है इसमें।